घने जंगल में सुबह की हल्की धूप फैल रही थी। नदी के किनारे एक छोटा सा ग्रे हाथी शांत खड़ा था, अकेला लेकिन सुकून में। तभी पेड़ों से झूलता हुआ एक शरारती बंदर नीचे आया। उसने हाथी को देखा और जिज्ञासा से उसके पास आ गया। हाथी धीरे धीरे आगे बढ़ा और बंदर उसके आगे आगे कूदने लगा, जैसे उसे रास्ता दिखा रहा हो। कुछ ही देर में दोनों नदी के पास पहुंच गए, जहां बंदर पानी से खेल रहा था और हाथी अपनी सूंड से पानी उछाल रहा था। बंदर पेड़ों पर चढ़ता और हाथी नीचे खड़े होकर उसे देखता। दोनों के बीच एक अनोखी दोस्ती बनने लगी। फिर शुरू हुआ उनका खेल। खुले मैदान में दोनों एक दूसरे के पीछे दौड़ने लगे, जैसे सालों से दोस्त हो। थोड़ी देर बाद हाथी ने अपने सूंड से पत्ते तोड़े और बंदर को दिए। यह एक छोटी सी दोस्ती की शुरुआत थी। बंदर शरारत करता, हाथी के पास आता और फिर दूर भाग जाता और हाथी उसे पकड़ने की कोशिश करता। अचानक झाड़ियों में कुछ हलचल हुई। दोनों एकदम चुप हो गए और उसी दिशा में देखने लगे। बंदर ऊपर चढ़कर देखने लगा और हाथी नीचे खड़ा होकर उसकी रक्षा कर रहा था। जब खतरा टल गया, बंदर वापस आया और खुशी से हाथी की पीठ पर बैठ गया। अब दोनों साथ साथ जंगल में घूमने लगे। बंदर हाथी की सवारी कर रहा था और हाथी आराम से चल रहा था। फिर बंदर ने मस्ती में नाचना शुरू किया और हाथी भी धीरे धीरे झूमने लगा। हाथी ने अपनी सूंड से बंदर को ऊपर उठाकर एक ऊंची डाल पर बैठा दिया। दोनों एक दूसरे की मदद कर रहे थे। बंदर पेड़ से फल तोड़कर नीचे गिराता और हाथी उन्हें पकड़ लेता। दोनों मिलकर खाते। थोड़ी देर बाद दोनों एक बड़े पेड़ के नीचे आराम करने लगे, शांत, खुश और सुकून में। तभी हल्की बारिश शुरू हो गई। बंदर हाथी के नीचे छिप गया और हाथी मजबूती से खड़ा रहा। बारिश के बाद दोनों पानी में खेलने लगे, खुशी से भरे हुए, जैसे बच्चों की तरह। शाम होने लगी। दोनों साथ बैठकर ढलते सूरज को देखने लगे। जुगनू चमकने लगे। बंदर उन्हें पकड़ने की कोशिश करता और हाथी मुस्कुराकर देखता। आखिर में दोनों साथ साथ जंगल की गहराई में आगे बढ़ने लगे, एक नई दोस्ती और एक नई यात्रा की शुरुआत के साथ। कभी कभी सबसे मजबूत रिश्ते वही बनते हैं जहां हम उन्हें सबसे कम उम्मीद करते हैं।